फैस्को का तरसीली निज़ाम बारिश के सामने बैठ गया। फैस्को के 150 से ज्यादा फीडर से बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई। रिपोर्ट देखिए। फेस्को के नाकस तरसीली निजाम का पोल खोल दिया। 150 से ज्यादा फीडर ट्रिप हुए। इस्लामिया पार्क, गुलिस्तान कॉलोनी, मिलर टाउन, हाजियाबाद, निशाताबाद, गुलाम मोहम्मदाबाद, तारकाबाद समेत जंग रोड के बेशतर इलाकों में घंटों बिजली बंद रही, जिससे शहरियों के मामूलात जिंदगी मुतासर हुए। शहरियों का कहना था कि बिजली की लोड शेडिंग ने तंग कर रखा है। बार बार बिजली बंदी से जीना मुहाल है। हुकूमत बिजली की बिलातौतल फराहमी यकीनी बनाए। बिजली तो रात से बंद है, कभी आती है कभी जाती है। इसकी वजह से हमारी जो इलेक्ट्रॉनिक्स की प्रोडक्ट है वो भी ख़राब होती हैं। पत्ता कोई दरख्त का हिलता नहीं और हमारे फैसलाबाद में लाइट बंद हुई नहीं। बच्चे छोटे छोटे हैं, घर में पानी नहीं है पीने के लिए, नहाने के लिए नहीं है। गर्मी का शदीद मौसम है, हम क्या क्या करें। महंगाई इतनी है, बच्चे बार बार मशरूबात मांगते हैं, हम अफोर्ड भी नहीं कर सकते। खुदारा मेरी वज़ीर आज़म साहब से गुजारिश है कि आप इसी मुल्क के वज़ीर आज़म हैं जिसकी आवाम रो रही है, ख्याल कर लें अपनी आवाम का। कब आपको एहसास होगा? मुँह धोने के लिए पानी टैंकी में ख़त्म हुआ, लाइट आएगी तो पंप लगा के पानी भरेंगे ना। तो हुकूमत से हमारी यही अपील है कि प्लीज़ मेहरबानी करके ये निज़ाम को सेट किया जाए। ऊपर से गर्मी भी बहुत ज़्यादा है, पंखा एसी तो चलो जिनके पास एसी नहीं है वो पंखे के साथ गुजारा कर रहे हैं। जब पंखा भी बंद हो जाए तो फिर हम क्या करेंगे इसको। बारिश का होना फिर घंटों बिजली बंद रहना फेस्को में मामूल बन चुका है, जो कंपनी के नाकस तहसीली निजाम का सबूत है। कैमरामैन मोहम्मद इरफान के साथ अवैस अली, फैसलाबाद। चिन्योट में गैर एलानिया लोड शेडिंग का दौरानिया थम न सका। लोड शेडिंग का दौरानिया बढ़ने से मामूलात जिंदगी बुरी तरह मुतासिर हो गई। शहर और गिरदोनवाह के इलाकों में 3 से 5 घंटे बिजली गायब रहने लगी। शहरियों ने गैर एलानिया लोड शेडिंग खत्म करने का मुतालबा कर दिया। इस पर बात करेंगे अब्दुल कदीर से, जी बताएगा। जी बिल्कुल, तेज़ तूफ़ानी हवाओं और बारिश के बायस फेस्को का तरसीली निज़ाम भी जवाब दे गया है। शहर के मुतअद्दिद इलाकों में गैर एलानिया लोड शेडिंग जारी है, जिसकी वजह से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना भी करना पड़ा है। तेज़ हवाओं और बारिश की वजह से मुतअद्दिद फीडर ट्रिप हुए हैं, जिसकी वजह से मोहल्ला गढ़ा, मोहल्ला रहमानाबाद, इसके अलावा कचहरी रोड से मुलिका तमाम तर आबादियाँ और दीगर अंदरून बाजार गलियाँ जो है वो लोड शेडिंग की वजह से अंधेरे में डूब चुकी हैं। इस वजह से कुछ शहरी भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी बात करने की कोशिश करते हैं। सर बताइएगा कि जब बारिश होती है तो फेस्को का तरसीली निज़ाम मुतासर होता है, तो क्या कहते हैं, क्या मुतालबा करते हैं? लोड शेडिंग का मुतालबा है कि अवाम को रिलीफ दिया जाए। दुकानें बंद पड़ी हैं, लोड शेडिंग की वजह से कारोबार मुतासर हो रहा है। ऊपर से बिल 6-6 हज़ार रुपया आ रहा है घरेलू, जिनका 200-250 यूनिट चलता है। नून लीग दौर से डबल बिल कर दिया गया है। अवाम परेशान है, रिलीफ दिया जाए। और लोड शेडिंग है, गर्मी है, दिल के मरीज, ब्लड प्रेशर के मरीज बगैर लोड शेडिंग के कैसे गुजारा करते हैं। इसलिए लोड शेडिंग ख़त्म की जाए, निज़ाम ठीक किया जाए। ये तारें लटक रही हैं, इन पे कोई टेप वगैरह नहीं बैठी हुई। बिल्कुल, लोड शेडिंग जो है वो रोज़ बरोज़ बढ़ी है, जिसकी वजह से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना भी करना पड़ा है। इस हवाले से बारिश के बायस फेस्को के मुतअद्दिद फीडर ट्रिप हुए हैं, जिसकी वजह से झुमरा रोड शहरियों को मुश्किलात का सामना है। बहुत शुक्रिया अब्दुल कदीर तफसीलात से आगाह करने के लिए। लॉकडाउन के साथ छठ के कारोबार तो बहाल हो गया, मगर बेवक्त लोड शेडिंग ने कारोबारी तबके के लिए नई मुसीबत खड़ी कर दी। बानो मार्केट के ताजरों का इजलास मुनक्किद हुआ। कहते हैं एसडीओ तो फोन नहीं सुनते, फेस्को सीईओ हमारे हाल पर रहम करे। इसी पर बात करेंगे शराज बर से। जी शराज बताइएगा। ताजरों का मानना है कि कोरोना वबा की वजह से मईशत की होने वाली तबाहकारियों के बाद हम हुकूमत से कुछ रिलीफ तवक्को कर रहे थे कि हुकूमत जो है कोई इंसेंटिव देगी हमें। हमारे कारोबार अब बहाल कर दिए गए हैं, लेकिन अब बिजली की लोड शेडिंग की वजह से कारोबार को चलाना, घसीटना इंतहाई मुश्किल हो चुका है। इससे पहले लॉकडाउन की सूरत हाल थी, लॉकडाउन की वजह से कारोबार नहीं चल रहे थे, और अब बिजली की बेवक्त लोड शेडिंग की वजह से कारोबार बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब है। इस पर गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ शहबाज साहब मौजूद हैं, जो कि बानो मार्केट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। उनसे बात करते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहेंगे। मेरा साहब बताइएगा, लोड शेडिंग अभी भी कुछ देर पहले लाइट गई हुई थी, अभी आई है, तो ये जो आंख मचोली बिजली की जारी है, क्या कहेंगे इस हवाले से? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ 41 का, जो हमारी आवाज़ बनते हैं तो ऊपर तक बचाते हैं। आप देखें कि पिछले दिनों में अब कोरोना से हम तो बहुत ज़्यादा मुतासर हुए हैं, सबको पता है। अभी तक वो मसले मसाइल हल नहीं हुए, तो शुक्र अल्लाह का अभी बाज़ार खुल गए हैं। अभी बाज़ार खुले हैं तो अब हम पे लोड शेडिंग का ये एटम बम इन्होंने गिरा दिया। अगर ये फेस्को के जो अफसरान हैं, जो लाखों रुपया तनख्वाह लेते हैं, अगर लोड शेडिंग का कोई मामला होता ये पहले हल करते।
क्या गरीब आवाम के ऊपर ये बम गिरा के आप देखें कि छोटे छोटे बच्चे, जून का महीना, कारोबार करना मुश्किल हुआ है, किराए देने मुश्किल हुए हैं, लोगों को कारोबार चलाना मुश्किल है। जब लोड शेडिंग होगी, छोटे छोटे जो सनतकार हैं, छोटे छोटे जो फैक्ट्री हैं, उसके ताजर, उसके मजदूर कहाँ जाएंगे, लोग बेरोजगार होंगे। मैं ये मुतालबा करता हूँ गवर्नमेंट से, इसको फौरी हल किया जाए और जो फैक्ट्रियों के अफसरान हैं ये बताएं गवर्नमेंट को आने वाले दिनों में लोड शेडिंग है और इसकी प्लानिंग करें। अगर आप देखें गड़े प्यार, अब जून है, जुलाई है, ये सख्त गर्मी के महीने हैं, अगर इसकी प्लानिंग ना की तो गरीब आदमी मर जाएगा। अच्छा, मुझे आप ये बताइएगा कि वाकई इससे गाहकी डिस्टर्ब होती है, ग्राहक डिस्टर्ब होते हैं, यानी सेल पे फर्क पड़ता है कि बिजली की लोड शेडिंग में? बहुत फ़र्क पड़ता है। बिजली की लोड शेडिंग की वजह से ग्राहक जो अच्छा है, लाइटें बंद होती हैं, हम क्या उसको दिखाएंगे लाइटें बंद होने की वजह से। अगर लाइटें जल्दी हों तो कस्टमर को पता चलता है कि क्या चीज़ दिखा रहे हैं उसको। गर्मी हो तो वैसे ग्राहक दुकान में बैठता नहीं है, छोटी छोटी दुकानें हमारी। ठीक है, मुझे ये भी बता दीजिएगा, आपसे मैं जानना चाह रहा हूँ कि आपके ख़ास तौर पर बिजली जब लोड शेडिंग होती है तो कंप्लेंट्स भी होती हैं कि कुछ एसी सड़ गया और लाइटें सड़ना शुरू हो गई, तो ये जो आना जाना बिजली का रहता है, इससे ये भी फ़र्क होता पड़ता है कि आपकी चीज़ें भी चलती हैं? बिल्कुल नुकसान होता है, क्यों नहीं होता है। जब लाइट बंद होगी तो ग्राहक कहाँ से आएंगे, गर्मी में ग्राहक नहीं बैठते हैं। बिल्कुल, गर्मी में ग्राहक नहीं बैठता है। इस वक्त ताजरों की जानिब से फेस्को सीईओ और फेस्को के तमाम अफसरान से, जिम्मेदारान से लोड शेडिंग के मसले को हल किया जाए। बहुत शुक्रिया शराज तफसीलात से आगाह करने के लिए। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, खबरदार होशियार, बिजली की तारों पर प्राइवेट अफराद काम करते पकड़ा गया तो उसे जेल की हवा खाना पड़ेगी। फेस्को ने बिजली की तारों पर काम करने वाले प्राइवेट अफराद को वार्निंग दी थी। इसी पर बात करेंगे वैसली से, जी बताएगा। आज ही बिल्कुल बिजली की तारों पर सेफ्टी सामान के बगैर काम सरीहन मौत के मतरादफ है। इसी हवाले से बिजली की तारों पर करंट लगने के वाक़यात से होने वाली अमवात को रोकने के लिए फेस्को की जानिब से अहम फैसला किया गया है। फेस्को ने जो है वो बिजली की तारों पर काम करने वाले प्राइवेट अफराद के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला शुरू कर दिया गया है और इसके साथ साथ वो प्राइवेट अफराद जो बिजली की तारों पर काम करते हैं उनको अब जेल की हवा खाना पड़ेगी। फेस्को की जानिब से मुतल्लिका सब डिवीज़न को जो है ये हदायत जारी की गई हैं कि किसी भी सब डिवीज़न के इलाके में अगर प्राइवेट अफराद की जानिब से बिजली की तारों पर काम किया गया तो मुतल्लिका सब डिवीज़न का अमला उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाए ताकि ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाइयाँ हो सकें जो सार्फिन से मुबैना तौर पर पैसे बटोरने के लिए फेस्को के मुलाजमीन बनकर बिजली की तारों पर काम करते हैं और फिर करंट लगने से उनकी अमवात के नाखुशगवार वाक़यात जो हैं वो रुनमा होते हैं। इसी वाले से फेस्को काम का यही कहना है कि फेस्को नीर वड़ाइच की हदायत पर वो प्राइवेट अफराद जो बिजली की तारों पर काम कर रहे हैं उनके खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला शुरू कर दिया गया है। अगर कोई प्राइवेट अफराद बिजली की तारों पर तफसीलात से आगाह करने के लिए